ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਬੁਲਾਉਣ ਦੇ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ, ਅਭੀ ਤੱਕ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਨਾਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਫੈਕਚੁਅਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਥ ਹੀ ਸਾਥ ਚੂੰਕਿ ਅਭੀ ਨਾਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਵਾਪਸੀ ਵੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੈਲਟ ਪੇਪਰਸ ਅਭੀ ਫਾਈਨਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਅਬ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਦਾ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਐਂਟੀਸੀਡੈਂਟਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਾਪਣੇ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਜਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਾਪਣੇ ਵਾਲੇ ਕੰਮ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਮ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾਣੇ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਬਾਤ ਇੱਕ ਅਪੀਲ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਨੂੰ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਫੈਕਚੁਅਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨਸ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡਾ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਿਟੀਜਨਸ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਕੰਮ ਅੱਜ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਟੋਟਲ ਨਾਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹੈ ਆਪਣਾ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 278 ਨਾਮੀਨੇਸ਼ਨਸ ਫਾਈਨਲ ਹੈ, ਔਰ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਮੇ 15, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇ 30, ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ 19, ਜਲੰਧਰ 19, ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ 8, ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ 26, ਲੁਧਿਆਣਾ 22, ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ 20, ਫਰੀਦਕੋਟ 20, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ 22, ਬਠਿੰਡਾ 27, ਸੰਗਰੂਰ 25, ਪਟਿਆਲਾ 25। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਟੋਟਲ ਨਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ 278 ਹੈ। ਇਸਮੇ ਕਿਸੀ ਕਾ ਕੋਈ ਡਾਊਟ, ਕੋਈ ਕੁਐਰੀ? ਨੈਕਸਟ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਸਰ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਯੈਸ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਇੰਕਲੂਡਿਡ। ਨੈਕਸਟ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਸਰ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਐਕਚੁਅਲੀ ਡਿਟੇਲਸ ਆਫ 18-19 ਈਅਰਸ ਕਾ ਵੋਟਰਸ ਹੈ, ਚੂੰਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਫੋਕਸ ਏਰੀਆ ਆਪਣਾ ਸਟੇਟ ਕੇ ਲੀ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਫੋਕਸ ਕਰਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਡੇਟਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਪਾਸ ਸਟੇਟ ਮੇ, ਏਜ 18 ਈਅਰਸ ਕਾ ਜੋ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਆ ਹੈ ਵੋ ਟੋਟਲੀ ਆਪਣਾ ਪਾਸ 1,62,595 ਵੋਟਰਸ ਹੈ, ਔਰ 19 ਈਅਰਸ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਆ ਹੈ ਵੋ 2,32,185। ਚੂੰਕਿ ਵੀ ਲੁਕ ਐਟ ਟੂ ਏਜ ਗਰੁੱਪਸ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਲੀ, 18 ਈਅਰਸ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਆ, 19 ਈਅਰਸ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਆ, 18 ਐਂਡ 19। 18 ਈਅਰਸ ਕਾ ਹੈ 1,62,595, 19 ਈਅਰਸ ਕਾ ਹੈ 2,32,185 ਵੋਟਰਸ, ਕੁੱਲ ਮਿਲਾਕਰ 3,94,780 18-19, ਬਿਕਾਜ਼ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਕ੍ਰੂਸ਼ੀਅਲ ਫਿਗਰ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੀਸ ਆਰ ਵੀ ਲੁੱਕ ਫਾਰਵਰਡ ਫਾਰ ਆਲ ਦੀਸ ਵੋਟਰਸ ਐਟ ਦੀ ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥਸ ਆਨ 19th ਮੇ, ਬਿਕਾਜ਼ ਫਾਰ ਦੈਮ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਹਮ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਨਕੋ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਵੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਨਯਾ ਵੋਟਰ ਆਤਾ ਹੈ ਉਨਕੋ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਨਕੋ ਵੈਲਕਮ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਬਾਰ ਵੈਬ ਕੈਸਟਿੰਗ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਪੈਮਾਨੇ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਊਟ ਆਫ ਟੋਟਲ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥਸ ਹੈ 23,213, 12,002 ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਰਿਲੇ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ ਵੈਬ ਕਾਸਟਿੰਗ। ਯਹਾਂ ਜੋ ਕਮਾਂਡ ਸੈਂਟਰ ਬਣਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਆਪਕੇ ਪਿੱਛੇ ਦੋ ਸਕਰੀਨ ਬਣਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਐਂਟਾਇਰ ਸਟੇਟ ਮੇ ਜੋ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਹੋ ਰਹੇ 12,000 ਸਵਨ ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥਾਂ ਦਾ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਹ ਬਹਿ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈ ਆਨਲਾਈਨ, ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਸਵਨ ਲਾਈਵ ਐਂਡ ਇਸ ਵਨ ਰੀਅਲ ਟਾਈਮ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ। ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਇਸ ਬਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਆਪ ਲੋਕ ਵੀ ਆ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਉਸ ਦਿਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਖਰਚੀਲਾ ਵੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਵਧਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਸ ਬਾਰ। ਟੈਸਟਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ,
ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਆਪਣਾ BLO ਸਾਹਿਬਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੂਥ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੈਮਰੇ ਲਗਾ ਕੇ ਫਿਰ ਟੈਸਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਟੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਂਡ ਵੀ ਹੋਪ ਆਨ ਦੀ ਡੇ ਆਫ ਡੀ ਡੇਟ ਜਿਸ ਮੇ ਪੋਲ ਡੇ ਹੋਣਾ ਹੈ ਪੋਲ ਡੇ ਹੋਤਾ ਹੈ 19 ਮਈ ਨੂੰ ਹਮ ਵੀ ਆਰ ਐਕਸਪੈਕਟਿੰਗ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆਫ ਦਿਸ ਵੈਬਕਾਸਟਿੰਗ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵੀ ਐਸਪੈਕਟ ਵੀ ਬੜਤਾ ਹੈ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਵੀ ਬੜਤਾ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਪੋਲ ਬੂਥ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਕੇ ਲਈ ਇੱਕ ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਹੋਤਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰੀਕਾ ਕਾਫੀ ਫਾਇਦਾ ਇਸ ਵੈਬਕਾਸਟਿੰਗ 'ਤੇ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਵਾਰ ਕਾਫੀ ਜ਼ੋਰ ਦਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ IT ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਜਬ ਆਪਣਾ ਪਾਸ ਹੈ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਹਾਂ ਯੈਸ ਸਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੰਨ ਲੀਜੀਏ 23,213 ਆਪਣਾ ਟੋਟਲ ਬੂਥਸ ਹੈ ਔਰ ਇਸਮੇ 12,000 ਟੂ ਹਮਨੇ ਪਲਾਨ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟਸ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਆਨ ਦੀ ਡੀ ਡੇ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਬਟ ਵੀ ਆਰ ਹੋਪਫੁਲ ਵੀ ਰੀਚ ਦਿਸ ਟਾਰਗੇਟ 12,002 ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ 12,002 ਬੂਥਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਹ ਹੈ ਇਸ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਹੈ ਇਹ 12,000 ਪੋਲਿੰਗ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਗਾਉਣਾ ਕੈਮਰਾ ਲਗਾਉਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਨੈਕਟਿਵਿਟੀ ਦੇਖਣਾ ਲਾਈਵ ਕਨੈਕਟਿਵਿਟੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਕੋ ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਹੈ ਉਹ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟਸ ਕਰਨਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਆਪਣੇ ਆਪ ਮੇਂ ਬੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਭੀ ਆਲ ਦੀਸ ਪੀਪਲ ਆਰ ਇਨਵੋਲਵਡ ਇਨ ਦਿਸ ਇਟਸ ਵਨ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਟੀਮ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਦਿਸ ਜੋਬ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਇਟ ਇਜ਼ ਰਨਿੰਗ ਟੂ ਸਮ ਕਰੋਰਸ ਕਰੋਰਸ ਮੇ ਹੈ ਆਪਕੋ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲ ਫਿਗਰ ਦੇ ਸਕਤਾ ਹੂੰ ਇਟ ਰਨਸ ਇਨ ਟੂ ਕਰੋਰਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਰੋਰਸ ਫਾਇਦਾ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਹੈ ਸਭਸੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਹੈ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਹੈ ਪੀਪਲ ਵਾਂਟ ਇਸ ਵਨ ਵਾਟ ਐਵਰ ਹੈਪਨਸ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਨੋਨ ਟੂ ਦੀ ਪੀਪਲ If anybody commits any type of mischief, misbehavior, anything can be captured. That is apna paas ek evidence reh jayega. Inme zyada tar vulnerable jo groups hain wo include honge sensitive honge ya isme sabse important hai wahan connectivity hona. Wahan hamare paas mobile connectivity hona zaruri hai. Jab mobile connectivity hai that is the first requirement. Next requirement hamara critical या एक्स्ट्रा सेंसिटिव या हमारा वल्नरेबल दीज थिंग्स को हम लोग देखते हैं दीज टू कॉम्बिनेशंस देख के ये नंबर तय करते हैं बट मेन थिंग इसमें इम्पॉर्टेंट है कनेक्टिविटी होना ज़रूरी है अगर कनेक्टिविटी नहीं है फिर दी ऑपरेटर्स विल नॉट वर्क नेक्स्ट एजेंडा इशू है इस एजेंडा इशू इसमें और कोई डाउट्स वगैरह क्योंकि इसमें आप लोग भी देख सकते हैं मेरा कहना यही है वेन एवर यू गो देयर आप लोग फील्ड में घूमते रहेंगे उस दिन आप लोग इस तरीका कहीं देखेंगे यू कैन स्वन आस्क क्वेरीज यू कैन यहाँ अगर कोई लोग हैं चंडीगढ़ में आके यहाँ बैठ के देख सकते हैं क्योंकि टोटल सेंड मैं बाद में बता दूंगा फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस कंप्लीट दिस इश्यू और कोई सर इस इश्यूज में अगला इशू बता दूँगा अभी तक हमारा सीजर्स की है क्योंकि हमारा एक्चुअल काफ़ी इलेक्टोरल एक्टिविटी शुरू हो गया है हमारा स्टेट में पंजाब दे विच ऑल पॉलिटिकल पार्टीज फुल थ्रॉटल अभी कैंपेन कर रहे हैं सो हमारा वॉच ऑन लिकर
cash movements and any type of materials which are not as per the model code of conduct. ये तीन चीज पे हमारा विशेष निगरानी रहेगा और बहुत अच्छी बात यह है, लगातार हमको इन्फॉर्मेशन मिल रहा है. एंड रात को हमारे पास दो मैसेज ऐसे आए हैं, दो व्हीकल्स ठीक तरीका मूवमेंट नहीं कर रहे हैं. रात को ही हमने कोऑर्डिनेट किया था एंड विद इन नो टाइम व्हीकल स्टार्टेड मूविंग. द व्हीकल्स है ना, पीछे दिख रहा था. सो विद इन रात को 2 बजे है, रात को 2 बजे इन्फॉर्मेशन आया था. अब विद इन हाफ एन आवर द व्हीकल स्टार्टेड मूविंग इमीडिएटली. इतना ज़्यादा हमारा भी निगरानी चल रहा है, फील्ड में दिन रात मॉनिटरिंग रखा हुआ है. और फिगर्स इस प्रकार की हैं हमारे पास, जो साहब ने पूछ रहे थे. वल्नरेबल हैमलेट्स हमने आइडेंटिफाई किया है 1429. और आर्म्स रिपोजिशन 97% हो गया. आर्म्स डिपोजिशन 97% हो गया है. और टोटल इलीगल लिकर सीजर्स हैं वो 12,28,781 liters हैं. 12,28,781 liters बहुत बड़ा स्वन मात्रा है. बट स्टिल आई फील वी हैव टू वर्क हार्ड बिकॉज कमिंग डेज 10-15 days वी वर्क वेरी हार्ड एंड स्वन विल सी दैट सच टाइप ऑफ. हमारा काम कंजम्पशन देखना नहीं है, इलीगल लिकर फ्लो देखना है. इलेक्शन मशीनरी का काम है. नो वेयर वी शुड अलाउ इलीगल एक्टिविटीज, वेदर इट इज लिकर रिलेटेड, ट्रांसपोर्ट रिलेटेड, विच एवर इट इज. सो देयर फॉर वी आर कीपिंग ए वेरी ईगल आई ऑन दीज इश्यूज. एंड अनदर थिंग इज ड्रग्स का जो सीजर्स हैं हमारे पास अभी तक 7.6 tons मान लीजिए, 7,668 kgs ऑफ ड्रग्स एंड रिलेटेड आइटम्स का सीजर्स कितनी गई है 68. इसमें सभी मटेरियल्स हैं, पुक्की है, नहीं तो पोस्ट है, फीम है, या जितना भी इस तरीके का मटेरियल्स हैं इंक्लूडिंग हैबिट फार्मिंग दे पाउडर्स, सभी चीज़ हैं. गोल्ड एंड सिल्वर 21.95 kilos हैं. और सीजर ऑफ द कैश हमारे पास 30,99,00,000 है, मतलब लगभग 31 crore की हो गई है. इस प्रकार की टोटल वैल्यू हम लोग अगर देखें एंटायर सीज्ड मटेरियल्स 275 crore का वैल्यू का सीजर हमने किया है मार्च 10th से लेके कल तक. फिगर से सर पादरी वाला पैसा की रिकवरी हमारे पास नहीं है, दैट इज़ ए क्रिमिनल केस है. बट इन दैट मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट एंगल से वहाँ जेडे भी एडमिनिस्ट्रेटिव कार्रवाई होना था हो गया है. मैंने आपको प्रेस रिलीज भी किया था इस संबंध में, जेडे भी इलेक्शन कमीशन ने कार्रवाई की था. जी सर, यस अपना 22 जिले थी, 22 जिले दे 275 crore का मटेरियल्स वैल्यू ऑफ द मटेरियल सीज किया गया है. इसमें ड्रग्स भी हैं. गोल्ड और सिल्वर की है सब अपने पास 21.95 crore. हाँ जी सर, नहीं तो इट इज इन क्रोर्स है, क्रोर्स वैल्यू, क्योंकि दोनों के मिलाना है ना,
दोनों के गोल्ड का और सिल्वर का वैल्यू अगर इकट्ठा करेंगे ये है 21.95 करोड़ टोटल वैल्यू दिया था इट इंक्लूड्स एवरीथिंग वैल्यू ऑफ द ड्रग्स अगर देखोगे 212 करोड़ उसी का है 212 करोड़ वैल्यू द ड्रग्स एंड रिलेटेड आइटम्स का है सीजर्स से इस प्रकार के हमने सीजर्स कितना है और काफ़ी डिटेल्ड है इसमें डिटेल्स आपको मैं कॉपी दे दूंगा यू कैन सी दिस डिटेल्स एंड मैं चाहता हूँ लोगों के पता चलना चाहिए और वेरी इंटरेस्टिंग चीज़ इस बार हमने कर रहे हैं जितना भी टीम्स फील्ड लेवल पे काम कर रहे हैं जिले पद्धर थे हमारा असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ साथ अभी हम लोग स्टेट से भी 7-8 टीम्स लगाए हैं स्टेट लेवल से ही अपना सीईओ दफ्तर से और अपना पुलिस नारकोटिक्स एंड ड्रग्स एंड अपना डिपार्टमेंट है ये सभी से मिला के एक स्टेट लेवल से भी 7 टीम्स हमने बनाए हैं ये भी अपना लगातार फील्ड में दौरा कर रहे हैं इनकी तरफ से बहुत इंटरेस्टिंग स्वन कार्रवाई किया गया है एक बार देखेंगे इन्होंने फील्ड में जाके अपना अपना तरीके से कार्रवाई किया है इसमें हैबिट एंड ड्रग फार्मिंग हैबिट फार्मिंग ड्रग्स का जड़े भी दुकानें बेचते हैं उसमें 2 लाइसेंसेस इन्होंने सस्पेंड किया है विद इन दिस 10-15 डेज में और 17 शॉप्स को शो काज नोटिस जारी किया है ये 7 टीम्स ने दिस इज एडिशनल टू द व्हाट ऑलरेडी बीइंग डन जो जिले में जो भी चल रहे हैं चूँकि आपने कई सारे क्वेरीज उठाते हैं ड्रग्स लिकर इसमें हमारा सीईओ दफ्तर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बहुत ज़्यादा पैनी नज़र रखते हैं सो इस करके स्टेट लेवल जो टीम्स बने हुए हैं ये भी अपना लेवल पे काम करते हैं वो किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं देता और नॉन हैबिट फार्मिंग ड्रग्स में भी 2 लाइसेंसेस सस्पेंड हो गया 6 को शोकाज नोटिस जारी किया गया है और इस तरीका हमारे पास ऑलरेडी इस 7 टीम्स ने 10-15 दिन पिछले 10-15 दिन में 23 दुकानदारों को शोकाज नोटिस दिया है क्योंकि इसमें स्पेशलिस्ट लोग रहता है इसलिए 4 लाइसेंसेस भी सस्पेंड हो गया है हो सकता है अगर इसमें और क्लियरली देखेंगे और बड़े कार्रवाई भी हो सकता है इनके ऊपर क्योंकि हमारे पास इमीडिएटली फिक्स करना है इनको फिर आगे ज़िले में बढ़ना पड़ता है इसलिए जल्दी जल्दी वहाँ का कार्रवाई करके फिर आगे बढ़ते रहते हैं बाकी कागजी कार्रवाई उनके तरह डिपार्टमेंटल एक्शंस फिर फॉलोअप हो जाता है सो दिस इज ए सेपरेट एक्टिविटी इस बार हमने किया है 7 स्टेट लेवल टीम्स का ये काम है ये लोग ट्रेमाडोल वगैरह देखते हैं क्योंकि दुकान जाके स्पेशलिस्ट लोग रहते हैं ये देखते हैं जाके ट्रेमाडोल का जितना मात्रा में दुकान में रखा हुआ है क्यों रखा हुआ है ठीक है ट्रेमाडोल आप जानते ही होंगे हाँ काफ़ी सारी चीज़ें पकड़ा हुआ है पिल्स एंड कैप्सूल्स बिकॉज इट इज़ ए जनरल टर्म है इसमें कई सारे मटेरियल्स रहते हैं कोई डेटा यस आई कैन यस एवरीथिंग इज देयर बिकॉज आई एम गिविंग यू द डिटेल्स ऑफ द सीजर्स हैं
because that is very elaborate details based district wise. So it takes lot of 1 hour, 2 hours to brief on that, but I have a list, you can see entire list. And इस बार इलेक्शन कमीशन एनवायरनमेंट की तरफ से भी काफ़ी ध्यान दे रही है. एनवायरनमेंट फ्रेंडली मटेरियल्स यूज़ करना है, प्लास्टिक जितना संभव है कम करना है. पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मेरा कम से कम 5 मीटिंगें हुआ है इसी हाल में. सारिया ने मैंने अपील भी की था, और साथ ही साथ पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का जितना भी नियम है उनको मैंने पार्टीज़ को सेंसिटाइज किया, और साथ ही साथ फील्ड में एक नोडल ऑफिसर्स लगा हुआ है साउंड पोल्यूशन मेजर करने के लिए. आप पहली बार सुन रहे होंगे, साउंड पोल्यूशन के लिए हमने हर जिले में नोडल ऑफिसर्स को बनाया हुआ है. दे आर गोइंग देयर वेर एवर पोलिटिकल एक्टिविटी होता है, वहाँ जाके साउंड मेजरमेंट करते हैं. जो नॉइस पोल्यूशन होता है उसके साथ स्टूडेंट्स का इफेक्ट होता है, या ओल्ड पर्सन्स, या कोई अस्पताल है वहाँ मरीजों की दिक्कत होती है, ये सारी चीज़ देखते हुए हमारा सक्रिय टीम्स फील्ड में घूम रहे हैं. इस बार अमृतसर और लुधियाना से 2 केसेस को पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की ऑफिसर्स ने जो पता किया है, साउंड पोल्यूशन नाम्स उन्होंने स्टिक नहीं किया. और मेरे तरफ से अमृतसर और लुधियाना डीसीज को ऑलरेडी इंटीमेशन दे चुका हूँ, संबंधित ऑर्गेनाइजर्स को नोटिसेस देवे और उनको सेंसिटाइज करें, और साथ ही साथ उनको पोल्यूशन कंट्रोल नॉर्म्स के बारे में फिर एक बार अपील करें, ताकि वन हैज़ टू स्टिक टू द नॉर्म्स. इसमें कोई देर इज़ नो लैक्सिटी एट ऑल. नॉर्मली ऑर्गेनाइजर्स को जाता है, हु एवर टेक्स द परमिशंस. कोई भी पार्टी, कोई भी कैंडिडेट इसके लिए सर्टेन पीपल को नॉमिनेट करते रहता है. इट इज़ अ जनरल प्रैक्टिस है. कोई भी कंटेस्टिंग कैंडिडेट ही डज नॉट डू दैट. उनके साथ में उनका एजेंट होगा या और कोई पर्टिकुलर पर्सन होगा, वो परमिशंस लेते रहते हैं, उनके नाम पे परमिशंस होते रहते हैं. सो उनको नोटिसेस मिलेगा अभी इसके तहत, और बाद में ही विल गिव हिज रेस्पॉन्स ऑन बिहाफ ऑफ होम विच पार्टी. सो ऑल डिटेल्स विल कम इन फ्यूचर कोर्स ऑफ टाइम. आपको पता ही होगा साउंड पोल्यूशन नाम ऐसे रहता है, डोमेस्टिक जहाँ रेजिडेंशियल एरियाज हैं, कमर्शियल एरियाज एंड इंडस्ट्रियल एरियाज, इस 3 एरियाज के लिए अलग अलग रहता है, और इसके मुताबिक कार्रवाई किया जाएगा. और ऑलरेडी नोटिसेस अभी पहली बार हम लोग इशू कर रहे हैं. और हमारा स्टेट में जितना भी ऑयल कंपनीज की तरफ से पेट्रोल पंप्स हैं, मोर देन 500 पेट्रोल फिलिंग स्टेशन है, डीजल फिलिंग स्टेशन, वहाँ हमने इनको रिक्वेस्ट किया था, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, हिंदुस्तान पेट्रोकेमिकल्स, HPCL और भारत पेट्रोलियम, इनकी तरफ से हमको काफ़ी मदद मिल रहे हैं. पेट्रोल फिलिंग स्टेशन बड़े बड़े पोस्टर्स होता है, ये सभी इको फ्रेंडली मटेरियल्स लगा इस बार, ऑल इको फ्रेंडली मटेरियल्स. देयरफॉर फ्यूचर में यहाँ एनवायरनमेंट का कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये मटेरियल्स का डिग्रेडेशन में कोई दिक्कत नहीं है. क्योंकि हम भविष्य की तरफ से देखना है, इतना बड़ा बड़ा पोस्टर्स हम प्लास्टिक लगाएंगे, फिर एक प्लास्टिक डिग्रेड होने के लिए कई साल लगता है, हो सकता है सैकड़ों साल लगता है. इसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बहुत ही एलाबरेट गाइडलाइंस जारी किया है, हम इसको भी लागू कर चुके हैं. ग्राम पंचायत लेवल पे जहां हमारे
बूथ्स हैं, पोलिंग बूथ्स, वहाँ जो ड्रिंकिंग वाटर के लिए हम ग्लासेस वगैरह यूज़ करेंगे उसमें भी हम डिस्पोजेबल ग्लासेस अवॉइड करेंगे। जो भी मटेरियल होगा इको फ्रेंडली होगा, अदरवाइज आपको पता ही है एक प्रोग्राम हो जाता है बाद में पूरा एंटायर एरिया इज स्ट्रोन विद ऑल मटेरियल्स विच आर नॉट कंड्यूसिव फॉर द एनवायरनमेंट। इसको भी हमने इस बार ध्यान रखा हुआ है। इस संबंध में ARO's के साथ मैंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी किया था पिछले 4-5 दिन पहले। सो एवरीबडी एट दी टिल फील्ड लेवल है 23,213 बूथ्स तक हमारा ये कोशिश है लगातार कंटिन्यूसली, बिकॉज दिस इज ए लॉन्ग ड्रान प्रोसेस है। सेंसिटाइजेशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इश्यू है। अगर हमारे एंटायर मशीनरी सेंसिटाइज हो जाता है, जैसे आप लोग सेंसिटाइज हैं, सो उसका असर जरूर दिखेगा। और कमिंग टू द इश्यू ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू, पब्लिकेशन ऑफ क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स बाय द कैंडिडेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट इश्यू है, आपको सबको पता है। अपना पास आज की डेट में 278 कैंडिडेट्स चुनाव लड़ रहे हैं, उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से गाइडलाइंस जारी हो गया था, उसका फॉर्म नंबर 26 आपको सबको पता है, आपको भी पता है, पॉलिटिकल पार्टीज को भी पता है, कैंडिडेट्स को भी पता है। उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कोई भी कैंडिडेट अगर उनके खिलाफ कोई भी कैंडिडेट पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ हो या इंडिपेंडेंट हो, कोई भी चुनाव लड़ रहे कैंडिडेट अगर उनके खिलाफ कोई क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है या कन्विक्शन है, दो चीज़ें हैं, इधर पेंडिंग है या कन्विक्शन है, सबसे पहले वो फॉर्म नंबर 26 दे विच दर्ज होना जरूरी है। वो स्टेज आज की डेट में ख़त्म हो गया है क्योंकि अभी बैलेट पेपर भी फाइनलाइज हो गया है। अब जिम्मेदारी है कैंडिडेट्स का, उनका खिलाफ जेडे भी केसेस हैं प्रिंट मीडिया दे विच इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दे विच जो स्टिपुलेशन है स्टिपुलेशन के मुताबिक देना है, प्रिंट में भी देना है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी देना। अब शुरू हो जाएगा आज से लेके जब से नॉमिनेशन विथड्रा होता है उस दिन से शुरू होता है ये टाइम, और दो दिन पहले ऑफ वोटिंग, मतलब अगर 19th है 17th तक दे सकते हैं। सो अभी ये टाइम है, हम लोग वॉच करते हैं जहाँ भी हमारे पास ऑलरेडी आपको पता ही है ना नॉमिनेशन पेपर्स पब्लिक डोमेन पे हैं, एनीबडी कैन सी। हमारा पास वेबसाइट में भी है, और वेबसाइट इज अवेलेबल टू द पब्लिक, इवन वाटर हेल्पलाइन ऐप है वो ऐप में भी अवेलेबल है। यहाँ बैठे बैठे सभी कैंडिडेट्स का आप नॉमिनेशन पेपर देख सकते हैं, आप बैठे नॉमिनेशन पेपर आप यहीं वॉच कर सकते हैं, किसी का भी कहीं जाने की जरूरत नहीं है। वॉच करके अगर आपको लगता है पर्टिकुलर कैंडिडेट के खिलाफ सर्टेन केसेस पेंडिंग है या कन्विक्टेड है, आप वॉच कर सकते हो। पर्टिकुलर कैंडिडेट मस्ट, इसमें है दिया गया मस्ट है, शल ही शल, मतलब इसमें कोई एक में और कुछ डेट आपको बताना चाहता हूँ। कैंडिडेट क्या काम करना है, कैंडिडेट्स की तरफ से आज की डेट से लेकर 17 तारीख तक उनके खिलाफ जेडेवी क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स हैं, इधर पेंडिंग
और कन्विक्शंस जरूर अखबार में देना, देना ही है, ठीक है, तीन बार, और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में टाइम भी दिया हुआ है, ये नहीं है रात को 12 बजे के बाद दे रहे हैं, नो, इसके लिए टाइम भी दिया हुआ है, मॉर्निंग 8 o'clock से लेकर रात को 10 बजे तक, इलेक्ट्रॉनिक का टाइम 8 बजे। ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਰ, ਪ੍ਰਿੰਟ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਐਡ ਦੇ ਰਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ, ਉਹ ਉਹ ਮੋਡੈਲਿਟੀਸ ਉਹ ਔਰ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਯੈਸ, ਹੀ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਗਿਵ, ਜੋ ਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 26 ਮੇਂ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਆ ਹੁਆ ਹੈ, ਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 26 ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪ ਲੋਗ ਸਭਕੋ ਮੈਨੇ ਯੇ ਕੀਆ ਥਾ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦੀ ਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 26, ਇਹ ਫਾਰਮ ਨੰਬਰ 26 ਹੈ। इस फॉर्मेट में आज की डेट में कैंडिडेट्स ने दे चुके हैं, वी हैव टू अप्रिशिएट ऑल अवर कैंडिडेट्स, सभी ने फॉर्म्स भर के अपना इंफॉर्मेशन दे चुके हैं, इट इज़ इन द पब्लिक डोमेन नाउ, बट इलेक्शन कमीशन एक स्टेप आगे लेते हुए ये कहा है इनको पब्लिक के सामने लेके आने के लिए प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी लेके आना जरूरी है। दो बार आना है या तीन बार? सर तीन ना सर, तीन बार इलेक्ट्रॉनिक में, तीन बार, तीन तीन तीन। हाँ जी सर, नहीं इसमें ये दिया हुआ है जो नॉर्मल प्रेस में प्रिंट होता है ना वही सही चाहिए सर, इसको सर जो नॉर्मल में उनका इलेक्शन खर्चा में इंक्लूड किया जाएगा। हाँ जी सर, फोटो नहीं सर, इसमें अपना डिटेल्स डिटेल्स देना है इसमें। फॉर्मेट इसको पहले मैंने दो तीन बार भी कहा था, फॉर्मेट भी आपको दिया था, इसमें जो प्रोविजंस है, हाँ एड का साइज नहीं है, कहना ये है, मैंने आपको मैंने बहुत पहले क्लियर किया था, अखबार में जो फॉन्ट साइज आता है, अखबार में जो फॉन्ट साइज आता है 12, द मैटर इन न्यूज पेपर शुड बी पब्लिश्ड इन फॉन्ट साइज एटलीस्ट 12। इसको पहले भी मैंने आपको बताया था, नॉर्मली अखबार का अलग साइज रहता है, वो होना जरूरी है, मकसद ये है लोगों के सामने ट्रांसपेरेंसी के साथ इन्फॉर्मेशन रखना, दैट इज ऑब्जेक्टिव ये है, अपना ऑब्जेक्टिव ये नहीं है। अखबार की सर्कुलेशन का ये है, उसमें क्लियर कट लिखा हुआ है उस एरिया में सबसे ज़्यादा लोग जिस अखबार को पढ़ते हैं, ये बहुत बहुत ही सरल तरीके से समझने वाले विषय है, ये उस एरिया दे विच जेड़े भी अखबार नू लोग ज़्यादा पढ़ते हैं उदे विच देन तो ही मकसद पूरा हुंदा है, और इससे ज़्यादा फिर सिंपलिसिटी और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि DPR के पास ऑलरेडी सर्कुलेशंस हैं, सारिया DCs ने ऐसी इन्फॉर्म कर चुके हैं, जिले वाइज जो सर्कुलेशन की डेटा है इन्फॉर्म कर चुके हैं, और उसमें देना जरूरी है, और आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी आपको पता ही है ऑन द बेसिस ऑफ दे सकते हैं, लेकिन मिनिमम 7 सेकंड होना जरूरी है, ये भी ध्यान रख लीजिएगा, 7 सेकंड होना जरूरी। मैंने इसका मतलब ये हुआ है, हमारे जो
वीवीपैट है, वीवीपैट में भी हमारे वो पर्ची निकलता है 7 सेकंड है ना, इतना अटेंशन टाइम होना है तो चाहिए। उनका मर्जी है, कुल मिलाकर इन्फॉर्मेशन आना चाहिए लोगों के। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आप लोग जानते हैं जिस फॉर्मेट से ज़्यादा लोग जानते हैं, अलर्ट अगर प्रिंट मीडियम जैसे दे रहा इसे देना चाहते हैं या बोलना चाहते हैं या किसी एंकर को देना चाहते हैं काम। दोनों में ही करना ही करना है, यस। सर अगर मान लीजिए आप इसको दिखाया दैट इज ऑल्सो विजुअल, उसको भी हम लोग विजुअली मानेंगे ना। इज ऑल डिपेंड्स आपके, जो लोगों की ज़्यादा समझ में आ जाता है आप तय, आप भी सजेस्ट कर सकते हो। आपके पास अगर कोई कैंडिडेट आता है, दिस ऑल बीइंग डन फर्स्ट टाइम ना, पहली बार हो रहे, यू ऑल्सो कैन सजेस्ट, सजेशन देने में कोई बुराई तो है नहीं। सर जैसे आपने अखबार के बारे में बोला कि जो उस एरिया में पर्टिकुलर एरिया में सबसे ज्यादा देर, टीवी को लेकर क्या सर इसके पैरामीटर्स हैं? टीवी है, किस तरह से आप करेंगे? टीवी का मैंने कहने की है, इसमें पैरामीटर्स हैं, टीआरपीस हैं, लोग ज्यादा देखते हैं, कुल मिलाकर अपने पास ऑब्जेक्टिव क्या है, इन्फॉर्मेशन ज्यादा लोगों के पास पहुंचनी, यही ना ऑब्जेक्टिव आपका, आपका हो मेरा हो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का हो सुप्रीम कोर्ट का ही हो, इनका ऑब्जेक्टिव यही है ज़्यादातर लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचना, अंडरलाइन फैक्ट यही है, उसके हिसाब से देखना है। कैंडिडेट इंश्योर करेगा कि हमने टीवी में, यस देखिए फिर इन्फॉर्मेशन भी देना है, इन्फॉर्मेशन भी देना है, डीओ की देना है वहाँ आरओ की, ठीक पार्टी भी हमको देना है और पार्टीज हमको विद इन 30 दिन में। सर कैंडिडेट की मैं कई बार बोल चुका हूँ, कई बार आपको मैं बेनती कर चुका हूँ, कैंडिडेट की खर्चा कैंडिडेट में ही जाएगा। सर ऐसे कितने उम्मीदवार हैं इस समय? सर अपने पास 278 उम्मीदवार हैं, आप साइट में जाओ, हर एक कैंडिडेट को देखना है। अपन लोग सभी का इस तरीके का ये नहीं बोल सकते हैं पलाना पलाना नेम्स है, अपना आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये नहीं है टेकिंग नेम्स या टेकिंग कैंडिडेट्स नेम, अपना मकसद ये नहीं है, मकसद ये है कैंडिडेट्स को अपील कर रहे हैं, जितना भी लोग चुनाव लड़ रहे हैं मेरा मकसद ये है कैंडिडेट्स को अपील कर रहा हूं मैं आपकी माध्यम से। उसने तो आपको लिख के दे दिया, जितना भी है भी, हाँ यस मेरा पास है, ऑनलाइन भी है, पब्लिक डोमेन पे उसी दिन आ गया है, जिस दिन मेरे पास कॉपी से देख लीजिए, इट इज ए वॉल्यूमिनस डॉक्यूमेंट है, 278 लोगों का काफ़ी बड़ा वॉल्यूम डॉक्यूमेंट रहता है। हाँ नहीं सभी अपना अपना काम करना है। हाँ डाउट्स रह सकते हैं पूछ सकते हैं, मैं इसके पहले भी अखबार में भी दिया था, आई हैव ए वन फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस, प्रॉबेबल क्वेश्चंस हैं आपको मैं डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, यू कैन वन ब्रिंग इट टू द नोटिस ऑफ पब्लिक, उसमें लिखा हुआ है विच न्यूज़पेपर्स आर टू बी चोजन, जैसा आपने ऑलरेडी पूछ चुका है, व्हेन इट हैज़ टू बी पब्लिसाइज्ड मैंने बता दिया था, जैसा नॉमिनेशंस वापस लेने से लेकर 2 दिन पहले हैं पोल डे का। अगर मान लीजिए कोई पर्सन ऐसा एलिगेशन लगा देता है, किसी के केस है इस तरह की एक फॉल्स इन्फॉर्मेशन देता है, लोग पब्लिश करवाते हैं, उसमें क्या है, कई बार हो जाता है ना, लोग करते हैं,
नॉर्मली नहीं करते हैं, बट देर आर एक्सेप्शंस, उनको पनिशमेंट्स के भी प्रोविजन्स हैं। ऐसा कोई अननेसेसरी किसी का अक्ष खराब करने के लिए, कोई प्रोस्पेक्ट्स खराब करने की, कोई इस तरीके का काम नहीं करना चाहिए। और ये भी पूछ सकते हैं आप, अगर किसी का केस नहीं तो वो क्या करना है? आपने तो पूछा नहीं है। अगर मान लीजिए किसी के पास केस नहीं है, वो क्या करना है? उनको पेपर में देने की अखबार में जरूरत नहीं है, उनको जरूरत नहीं, क्योंकि इज फ्री ऑफ दैट इस वन ऑब्लिगेशन से फ्री हो गए ना वो। देगा तो सर उसके पास ही जाएगा। उनके मर्जी है, हमारे तरफ से है, उनके मर्जी है। आज की डेट में मेरा मेन मकसद ये है सर, क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स का, कैंडिडेट्स का पेंडिंग और कन्विक्टेड, इसको लोगों तक इन्फॉर्मेशन देना कैंडिडेट्स का जिम्मेदारी है। हो सकता है अपना इलेक्शन इतना स्वन हेक्टिक एक्सरसाइज होता है, भूल भी सकता है लोग, लेकिन मेरा जिम्मेदारी है उनको एक बार याद दिलाना है, अपील करना है। सो आपके माध्यम से मैं ये अपील कर रहा हूँ, ये बहुत ही कंपल्सरी है, अदर नहीं करेंगे अदरवाइज प्रॉब्लम्स आएगा। सर ये आपने बता दिया कि 17 मई तक है ये बिना बोले। यस ये शुरुआत कब से है, मतलब इसका कोई नोटिस है? नॉमिनेशन वापसी उस दिन से उनको शुरू हो जाता है ना, कैंडिडेट नॉमिनेशन वापस ले लिया, शुरू हो गया मैं चुनाव लड़ रहा हूँ। सर एक्चुअली दिस इन ये दिस एंटायर एक्सरसाइज इज हैपनिंग अंडर द एन ऑर्डर पास्ड बाय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का आर्डर को कोई वायलेट करता है, देर इज अ प्रोसीजर कॉल्ड कंटेम्प्ट है। सुप्रीम कोर्ट आर्डर का कोई कंटेम्प्ट करता है, आपको पता है इट इज़ ए वेरी बिग स्वन रिस्क। सुप्रीम कोर्ट हमारा हाईएस्ट स्वन जुडिशियल बॉडी, उनको आर्डर को हम लोग फॉलो करना है, दैट इज़ अवर ड्यूटी है। उसको कंटेम्प्ट कोई नहीं करने की को, हम लोग ऐसे क्यों सोचते हैं? मैं सोचता हूँ, व्हाट आई फील इज़ हमारा कैंडिडेट जितना भी है वो देते हैं, उनको सिर्फ याद दिलाना पड़ता है, इसलिए मैं अपील कर रहा हूँ। गलत बात है, बात यह है ट्रांसपोर्टेशन के लिए हमारे पास मुकम्मल व्यवस्था रहता है, जमा भी बहुत इम्पोर्टेंट है जमा करना, लोग अपना वोटिंग कर चुके हैं, कितना इम्पोर्टेंट मटेरियल है वो। सर मेरा सवाल ये है कि जमा कराने जाने के मतलब जाना है, मतलब मोहाली तो गए ड्यूटी लगा, अपना ड्यूटी कंप्लीट करके जाना है, करके तो जानेंगे जमा कराने की वापसी के मैं आऊंगा, ये रात अपना घर ही जाना है वापसी, नहीं मोहाली के मैं आऊंगा, तो से सामान का मैं तो करा लेंगे। हमारे पास रिसीविंग सेंटर्स हैं, रिसीविंग सेंटर्स तक इनको लेके आ जाएंगे, उनको रिसीविंग सेंटर्स तक लेके आ जाएंगे, वहां से नजदीकी रहता है। नो, क्योंकि ये एक्सरसाइज हम लोग लगातार कई चुनावों में कर रहे हैं, ये कोई पहली बार चुनाव नहीं हो रहे, पहली बार किसी का ड्यूटीज नहीं लग रहे, ऐसा कुछ भी नहीं। 243 करोड़ की है सर, इसमें हम लोग सरकार या नॉन सरकार इस तरीके बात नहीं करते हैं, बजट प्रोविजन जरूर किया जाता है,
फाइनेंस डिपार्टमेंट ने हमको 243 करोड़ का बजट ने दे चुके हैं। सर एक ये अब तक कितनी कंप्लेंट्स आई हैं आपके पास, कितनी? हाँ, हमारे पास कंप्लेंट्स है सर। कंप्लेंट्स आने की तीन तरीका है, एक है सी विजिल है और एक है हमारे पास रिटर्न शिकायतें करते रहते हैं, रिटर्न शिकायत करते हैं और कई बार शिकायत इलेक्शन कमीशन को करते हैं, वो हमारे पास आते हैं। ऐसे आपका नहीं, आपकी इस तरीके का बात करना मैं तो अच्छा नहीं मानता हूँ। सवाल यही, इस करके मैं क्लैरिटी है तो देना चाहिए। कोई कैंडिडेट या कोई पॉलिटिशियंस नहीं, और कौन है ये लोग? नहीं, बीच में बेचारे बोलने से नहीं होता। एवरीबडी इज ए वर्कर, एवरीबडी इज ए कैंडिडेट, एवरीबडी इज ए पॉलिटिशियन। जितना भी एक्टिविटीज आज की डेट में इलेक्टोरल जो पॉलिटिक्स हो रहे हैं उसमें जेडे भी बंदा शामिल है, उसको हम क्या मानेंगे? हमारे तरफ से दे आर दी वन पीपल हु आर वर्किंग फॉर दैट एदर कैंडिडेट है। कई सारे कैंडिडेट आ जे ओदे लई कोई शराब दा ट्रक फड़या गया किसी बंदे तो, कि कैंडिडेट ते भी कार्रवाई हो का? क्योंकि इसमें क्या है, एक बार केसेस दर्ज हो जाता है उसके बाद तफ्तीश करेंगे। सर जो रिकवरी टीम है, अभी तक आपने जो सिर्फ दिखाया तो उन्होंने इतना आपको चक्कर का दिया, एक सर्वे ये कह रहा कि 70% लोग ऐसे हैं जो कैंडिडेट से शराब उपहार किसी नदी वगैरह लेके वोट डालने उनका स्टॉक हमने देना देना तो लगे तो आप कैंडिडेट को नजर कैसे रखेंगे किस हाथ में? देखिए कई सारे सर्विस आता है, सर्वे एक सर्वे आया है, इस तरह कई सारे सर्विस आएंगे, आप लोग ऑब्जर्व करेंगे। नज़र रखने के हमारे पास कई सारे तरीका हैं। एक है टीम्स है हमारे पास लगातार, और बैरियर्स हैं जो हमारे सिक्योरिटी बैरियर्स लगे हुए हैं, और तीसरा है हमारा वीडियो सर्विलेंस टीम्स वैन है ना पीछे देख रहे हम लोग, वो 117 है। और इसके अलावा 7 टीम्स अपना स्टेट लेवल पे हैं, स्टेट लेवल पे, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डीसी अपना टीम्स रखे हुए हैं। इस तरीका आप देखा जाएगा सैकड़ों टीम्स काम कर रहे हैं पूरे एंटायर स्टेट में, ये ट्रांसिट टू हंड्रेड्स ऑफ टीम्स हैं। हाँ, मुझे बहुत, चूँकि फर्स्ट टाइम जेडे भी चीज़ आईटी एप्लीकेशन दिया गया है, बहुत अच्छा यूज़ हो रहे हैं। सी विजिल चलते हुए 3-4 इतना बड़ा बड़ा सीजर्स हुआ है। सी विजिल में कोई लैग्स, समबडी इज़ नॉट वर्किंग प्रॉपरली, कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल, इलेक्शन कमीशन ने उस एसडीएम्स को ही ट्रांसफ़र कर दिया गया। देखिए कितना बड़ा एसडीएम, मतलब बड़ा अफसर होता है, एक एसडीएम को सी विजिल में सीरियसली नहीं लिया कंप्लेंट को, इस करके इलेक्शन कमीशन ने ट्रांसफ़र भी कर चुके हैं। और दूसरी चीज़ सी विजिल टाइप का, साथ ही साथ सोशल मीडिया में एक स्वन डीएसपी लेवल का ऑफिसर है, एक ऐसे ही शेयर किया है इन्फॉर्मेशन या वाट एवर इट इज़, उसमें पॉलिटिकल कंटेंट है, उनको भी वहां से हटा दिया गया है क्विकली। सो इससे साबित ज़रूर होता है इलेक्शन कमीशन बहुत सीरियसली देखते हैं, छोटा सा भी अगर वायलेशंस होता है, बिकॉज लोगों की यकीनी बनाना जरूरी होता है। सर बठिंडा में कांग्रेस कैंडिडेट और अमृतसर में बीजेपी कैंडिडेट दोनों पर पैसा बांटने की वीडियो वायरल हुई है, आप तक पहुंचने के इस पे कुछ हुआ? नहीं, पैसा बांटने आरोप है ना ये, वो वीडियो वायरल जो हुए आप तक आए हुए आ गया है, उसमें
हमारे टीम्स कंडक्ट भी किया है इंक्वायरीज, आप देख सकते हैं, रिपोर्ट्स भी हैं ऊपर आकर देख सकते हैं, जिड़े भी लोग अपना अपना स्टेटमेंट्स दिया हुआ है, स्टेटमेंट सर आपको सामने आपको रख सकते हैं। नोटिसेस काफ़ी जारी हुआ है लोगों का, एक बार कोई वायलेशन सामने आता है देन ड्यू प्रोसेस करना पड़ता है, ड्यू प्रोसेस नोटिस दो, आंसर लो, सेटिस्फाइड नहीं है फिर FIRs। नोटिस के बाद कोई जवाब आए सर? कुछ आए हैं, फिर और कुछ इंक्वायरी चल रहे हैं।